शरद ऋतु का वर्णन है। यह ऋतु वर्षा के बाद आती है और एक प्रकार से वसंत ही की तरह सुखदायी होती है। तो अब उसी का वर्णन हो रहा है। पहले बिना मात्रा के छंद है। हर सत सरद चलत बर सत रस, हर सत सरद चलत बर सत रस, कलरव करण लगत खग गण सब, मलन रहत जल अमल बनत अब, दर्पण अस चमकत सरवर सब, कल कमलन पर भ्रमत भ्रमर दल, गगन पटल पर घन न अटल अब, गत सरपन कर डर जन जन मन, भय न लगत अब तम पसरत जब, कटि गे छटि गे बटि गे बदरा, कटि गे छटि गे बटि गे बदरा, अब धुंधु बिना उनकी बजती, छतरी को उतारी मयूर घरे, अब शोक मनावत मौन व्रती, कवि दीप सगी प्रिय पावस की, पी कहाँ पपी रटती, अस बूझी परे जस जूझी परे, रन में बदरा बिजुरी भय सती। इसमें रण में बादल जूझ गए हैं और बिजली उनकी पत्नी है और वो मानो उनके पास सती हो गई, यानी बिजली नहीं दिखाई पड़ रही। इसका मतलब हुआ कि बादलों की संगिनी बिजली अब बादलों के न रहने पर सती हो गई है। यह दृश्य बताया गया है। तो कटि गे छटि गे मटि गे बदरा, अब धुंधु भी नाउन की बजती, छतरी को उतारी मयूर धरे, अब शोक मनावत मौन व्रती, कवि दीप सगी प्रिय पावस की, पी कहाँ पपी रटती, अस बूझी परे जस जूझी परे, रन में बदरा बिजुरी भय सती, फूली बन कात है आकाश में प्रकाश नब्ज, मीन को सुपास निर्मलता सुहाई है, कवि दीप गुंजत मिलिंद अरविंदन पे, कलहंस खंजन आनंद अधिकाई है, चांदनी को चंदन शुपरी चारु चंदमन, मंद मुस्क्यात नभ गावत बधाई है, और भानु सितु भानु के समान है प्रभाव भानु, मुस्कान मानो चारु बाटत मिठाई है, शरदागम से घन घोर घटा का घमंड घटा, बल क्षीण हुआ, बिजुरी की करारी कटारी कटी, धनु इंद्र बिना अति क्षीण हुआ, दल बादल के सब जूझ गए, घन कर्कश तीर से हीन हुआ, बकपाती पताका हटी नभ से, नृभ पावस राज्य विहीन हुआ। इसमें पावस को एक राजा बताया गया है, उसका राज्य किस प्रकार से हट गया है। शरदागम से घन घोर घटा का घमंड घटा, बल क्षीण हुआ, बिजली की करारी कटारी कटी, धनु इंद्र बिना अति क्षीण हुआ, दल बादल के सब जूझ गए, घन कर्कश तीर से हीन हुआ, बकपाती पताका हटी नभ से, नृप पावस राज्य विहीन हुआ, मास कुवार में तूल के रंग के बादल यों नभ में पसरे हैं, नीर झरे इस हेतु परे, हल के टुकड़ों में बटे बिखरे हैं, मारुत से हिलते डुलते घन देखे विचार यही उहरे हैं, व्योम महीप के ऊपर सैकड़ों चामर ज्यों चलते सुघरे हैं। कल्पना ये है कि मानो जो आकाश है वो एक महीप है, राजा है, और जो क्वार के महीने में बादल के टुकड़े इधर उधर छाए हुए हैं और हवा से डोल रहे हैं, वे मानो इसके ऊपर चामर कोई डुला रहा हो और वे इस प्रकार से प्रतीत होते हैं। तो इसी भाव को फिर से देखें। मास कुवार में तूल के रंग के, मास कुवार में तूल के रंग के बादल यों नभ में पसरे हैं, नीर झरे इस हेतु परे, हल्के टुकड़ों में बटे बिखरे हैं, मारुत से हिलते डुलते घन देख विचार यही उभरे हैं, व्योम महीप के ऊपर सैकड़ों चामर जो चलते सुघरे हैं, मंद समीर लगा चलने पके धान के बाल को रंच हिलाता, फूल की डाल झुकी झकझोर मही पर फूल के ढेर बिछाता, गाता तथा कमलों से भरे कमलाकर में लहरों को उठाता, है महकाता चला झूम झूक के, है महकाता चला झुक झूम के, मत समीर प्रमत्त बनाता, घन ढोकर क्रांत समीर हुआ, गति मंद बनी सुसुताता चला, कमलों कुमुदादिकों के वन में रमता कुछ शोर मचाता चला, कुछ गाता चला बहका बहका, खग के कुल को चहकाता चला,
दुम डाले हिला, मकरंद गिरा, मधुमत्त मिलिंद उड़ाता चला। गुलदावदी गेंदा गुलाब बनों में समीर अधीर दिखा रहा है। कवि दीप सुगंध से अंध बने भ्रमरों के समूह बुला रहा है। प्रतिनादित होकर कूजन से दुजराज निकुंज झुला रहा है। करताल बजा तरु ताल के पत्र से हर्ष अपार बहा रहा है। मुनि के मन सा नभ निर्मल है, मलहीन बना मही का जल है। उसमें मुख देख रहा अपना, प्रतिबिंबित हो उड़का दल है। कमलाकर में कमलापति जो अब लेट रहा नभ मंडल है। कृषि की उत्पाद्य समृद्धि लिए झुक झूम रहा वसुधा तल है। बदरी चदरी को उतारी धरी, नभ ने रुचिरा तप की शुचि साल है। थल में दुगुनी, जल में छगुनी, छहरी छवि छोर छटास विशाल है। जल निर्मल पूर्ण सरोवर में विकसे कल मंजुल शुभ्र लाल है। लगता जल में उतरे बिखरे दल के दल कोमल बाल मराल हैं। नभ गंग की धार में धोई हुई कल चैल सी फैल जुहाई गई। सरश्वेत बने कुमुदादिक से सित हंस की पंक्ति बुलाई गई। अवनी पर श्वेत सुपुष्प बिछे सित काश घनी लहराई गई। शरदागम के शुभ स्वागत में बहु चादर से बिछाई गई।